और इम्तियाजी जान
किताब है जिसने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के ईमान को दुनिया के अंदर बेमिसाल साबित कर दिता और उन्होंने ईमान को हर किस्म के इतराजात को पाक और साफ कर दिता। इस तो पहले छोटे मोटे मार के होंदे रहे ने, कई लोग शहीद भी हुए ने इस्लाम की खातर, लेकिन इनू इस्लाम की पहली जंग इस वास्ते किया गया है कि बाकायदा तौर पर नज़्म व ज़ब्त के एतबार नाल यह जंग लड़ी गई। सतारा अफराद नाल लेके मदीना
तीनों बाहर निकल के तकरीबन 17 मील जो कुआ है बदर के नाम से उसकी तरफ रवाना होते हैं। पैदल और चंद एक सवारियां कई ऐसे भी लोग ने कि असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम चलने वाले सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के अंदरों तीनों एक मतलब
ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਹੋਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦੇ, ਹੁਣ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਜੰਗੇ ਬਦਲ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹੈ ਮਾਲੀ ਤੌਰ ਤੇ, ਸਾਹਬਾ ਕਰਾਮ ਰਜ਼ਵਾਨੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਮਜਮਾਈਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਸਵਾਲ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਹਾਇਤ ਮੁਖਤਸਰ ਹੈ। ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਪਾਸ 100 ਘੋੜੇ ਔਰ ਤਕਰੀਬਨ 600 ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਜ਼ਿਆ ਹੈ, ਅਫਰਾਦ ਵੀ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 1000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੜ ਊਠ ਕਿੰਨੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਰੋ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਿੱਚ 9 ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਵਿੱਚ 10 ਊਠ ਜ਼ਬਾਹ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਗ੍ਹਾ ਕਿੰਨੇ ਕੋਲ ਹੋਣਗੇ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਤੋਂ ਕੰਮ ਮੁੱਦਤ ਵੀ ਲਗਾਈਏ ਕਿ 12 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮਦੀਨੇ ਨਿਕਲੇ ਨੇ, 17 ਨੂੰ ਜੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਨਸਾਨੀ ਹਮਦਰਦੀ ਨਾਲ ਇਸ ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ, ਸੋਚੀਏ, ਸਮਝੀਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਯਕੀਨ ਨਾਲ ਇਹ ਬਾਤ ਕਹਿਣੀ ਪੈਗੀ ਕਿ ਅਸਹਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਜੈਸਾ ਇਨਸਾਨ ਰੱਬ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਬੀਆ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪੈਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪਣਾ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਸਭ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਕ ਨਾ ਆਏ, ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਕ ਨਾ ਆਏ, ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਾਏ। ਸਾਰਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਨਾ, ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸਹਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤਰਬੀਅਤ ਦਿੱਤੀ, ਉਸ ਤਰਬੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸਹਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਜੋ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਵੀ ਇਹ ਵਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਕੁਫਾਰ ਨੇ ਜੋ ਅੰਦਾਜ਼ ਇਖਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਇਹ ਜ਼ਾਲਮ ਆ ਗਏ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤੇਰੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਅੱਜ ਸ਼ਿਕਸਤ ਖਾ ਗਏ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਨਾ, ਅਗਰ ਇਹ ਇੱਕ ਜਵਾਬ ਮੁਫਤ ਸਾਂਝੀ ਜੋ ਮੈਂ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਅਗਰ ਇਹ ਹਲਾਕ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ। ਅਗਰ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਬੰਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਨੇ ਕਿ ਤੇਰੀ ਖਾਲਸ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਤਬਾਦਲ ਹੋ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸਦਕੇ ਜਾਈਏ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ ਸਦਾ, ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਬੇਈਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਮਾਨ ਨੂੰ ਇਮਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ। ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਫਲਾ ਫੁੱਲਾ ਰਹੇ ਯਾ ਰੱਬ ਯੇ ਜਮਨ ਮੇਰੀ ਉਮੀਦੋਂ ਕਾ ਜਿਗਰ ਕਾ ਖੂਨ ਦੇ ਕਰ ਫੁੱਟੇ ਮੈਨੇ ਪਾਲੇ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਇਹ ਮੇਰੀ ਜੋ ਕਮਾਈ ਸੀ ਮੈਂ ਲਿਆ ਕੇ ਤੇਰੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵ ਤਾਲਾ ਨੇ ਅਸਹਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਅਸਹਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات دے یقین کرتے ہویا اسلام کس دین کا نام ہے کہ بندہ پورا یقین رکھے ایمان رکھے کہ اسلام کی بات غلط نہیں ہو سکتی اور اللہ ظالم نہیں کہ سانو برباد ہے اسلام سچا ہے رب سچا ہے محمد سچا ہے تو پھر اگر مومن بھی مومن ہوا تو وہ گانا گائے گا ہوئے مومن تے وہ شکست نہیں کھا سکتا کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے ہم تو بنا میرے بھائیوں صحابہ تو ایک صحابی بھی ایسا نظر نہیں آتا جن نے کیا ہوئے یا رسول اللہ روتے نے گرمی پڑی ہے بال بچہ ہے بیویاں نے شہید ہو گیا انہوں کا کی بنے گا انہوں کا کون وارث ہوئے گا یہ یتیم ہو جا کے سہارا کوئی نہیں کی گرنٹی ہے سارے بچیا کی یہاں کون پالے گا یہاں کو مکان کوئی نہیں یہاں کوئی کھیتی باڑی نہیں اسی اگر اسے مر گئے قتل ہو گئے شہید ہو گئے یہاں کا کون والا سے کسی سیاسی کوئی ایسا ادھر پیش نہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین موت نظر آئے گی کہ ادھر فوجہ نے ادھر افراد سب مال سب کچھ ہے سارے کو کچھ بھی نہیں لیکن انہوں نے ایمان ہے کہ سارے کو صداقت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سارا محمد سچا ہے سارا رب سچا ہے سارا قرآن سچا ہے جو سادے راہ سی خرق سی کنا کو ہوئے گا کنے دن ہو گئے نے میدان جہاد دے اندر اور پانی کتنا کو ہوگا جڑا اٹھا کے لے آئے آج ختم ہو گیا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ کے رسول بھولو واسطے بھی پانی نہیں غسل واسطے بھی پانی نہیں آسمان تو رب کائنات نے اپنی رحمت دی بارش نازل فرما دی میرے بھائیوں اللہ تعالی نے اصحاب محمد کا انداز قرآن بنا دیتا ان پستگیر سولا روپا کن وہ وقت یاد کرو جب تھی اپنے رب بڑے استغاثہ کرتے سو پے سوال کرتے سو پے اور وسیلہ نہیں پایا انہوں نے محمد کا بھی وسیلہ نہیں پایا صلی اللہ علیہ وسلم اس دستگیر سونا ربا کو روس کنوں منیا رب نو فریاد کرتے لگ پے ایسا بارش نہ تو فرما دے رب نے بارش نہ تو فرما دیتی ریتلی زمین چھپ گئی مضبوط ہو گئی پیر اصحاب محمد سے مضبوط ہو گئے ٹوئے گرے پانی کا بھر گئے جانور کی پانی پیتے اصحاب محمد نے غسل بھی کیتا پانی میں پیتا وضو کیتا اللہ نے انہوں نے غیبی مدد فرمائی اللہ تعالیٰ نے صرف اتنا نہیں فرمایا پریشان نہیں ہونا میرے بندوں کا ایک کاروان فرشتہ بھیج رہا کیونکہ انسانی فطرت ہے نا نفری بھیج کے سامان بھیج کے ہتھیار بھیج کے ذرا مضبوط ہوتا ہے
फरमाया कोई बात नहीं, मैं हजार फरिश्ता भेज दे। अरे वो थोड़ा समझ लो, मैं 5,000 भेज दिया, फरिश्ता और भेज दिया। लेकिन अपने मिशन के अंदर कमजोरी नहीं दिखानी। और अल्लाह ने आगे फरमाया वमन नसर इल्ला मिन इंदिल्लाह, मतलब कि मैं अल्लाह के लिए फरिश्ते का नाम लेके मेरा हौसला दिता है कि इंसान समझता कि मेरे नाल भी बंदे है ने खैर अल्लाह है, मतलब तो अल्लाह ने दी है, बंदे कुछ नहीं कर सकते। जे बंदे आते सिद्ध हो गए तो मैं मुखार हो गए कि बंदे लोग भी कामयाब हो सकता। मुखार हो किनिया कटा नहीं, किनिया तोपा नहीं, किन्ने वसायल ने, किन्ने डॉक्टर ने, पूरी दुनिया के चेहरा मशहूर है चीन, सब तो ज्यादा हालात उठे हो गया, इंडिया पूरी दुनिया का बादशाह बनया फिरता है, अमेरिका सारी दुनिया का बादशाह बनया है, की असर हो रहा है। अल्लाह के निजाम के सामने दुनिया का कोई इंसान कोई हैसियत नहीं रखता, ना हथियार, ना वसायल, ना डॉक्टर, ना इंजीनियर, ना फौजा, ना मान, कोई चीज नहीं कम आएगी। अगर आएगी अल्लाह की मदद गैर भी कम आएगी। एक तुम्हारे टुकड़े से मुठ इंसान निकालता है, मुखालिफ गोली मारता है, मुखालिफ तीर मारता है, मुखालिफ बम मारता है, ग्रेनेड मारता है, हाय अपनी ताकत हो गए। मुसलमान एक मुंह देते जुमला बोलता है जो दूसरा सुन भी नहीं सकता, इसे मुंह के जुमले वाला मोबाइल बना के काफर देते ऐसा फैलता है कि काफर तबाह बर्बाद हो जाता है। ये दुआ का जुमला है मुसलमान। अबरा आया सी ना बैतुल्लाह गिराने वास्ते हाथियों की फौज लेके, अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया परेशान नहीं होना, मैं तुहाडा मुकाबला इन्हां नाल हो ही ना जांगा, मैं अपने जानवर अबाबीला को इन्हां दा सत्यानाश करा देंगा। अलम तर कैफ फाल रब्बुका बिअसहाब अलफील, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को कह दो परेशान नहीं होना, तारीफ देख लो मुसलमानों की, अपना जालिम हाथियों की फौज लेके आया थी, अगर मरे तक निशान नजर आते तो मैं चिड़िया को उन्होंने हाथी मरवा दिते, अबाबीला को महमूद नामी आदमी उन्होंने भी हाथी के उत्ते बैठा है, मजबूत तरीन हाथियां तो वो हाथी हैकर है, और कहकर सर के अंदर लग दिए, सर पार करके हाथी में उतर के जमीन में उतर चली जाती है, इतनी अल्लाह तबारक तआला ने उस कहकर के अंदर ताकत फाल देती है, तबाह बर्बाद कर देता है। मुसलमानों को अल्लाह ने तारीख दोहरा के दिता, परेशान नहीं होना, वसायल नजर नहीं भी आ रहा मगर मेरी तरफ हो रही। साहब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रमीन को मदद फरमानी है, अल्लाह ताला ने वादा फरमाया कि जो मेरे रस्ते अंदर निकलता है अगर वो शहीद हो जाता है शहीद का कतरा जमीन के किरण तो पहले उसके गुनाह भी माफ कर दिए जाते हैं, उसको जन्नत का मुकाम भी दिखा दिया जाता है। तू अपने मंदिर से पहुंच गया है और तेरी मंदिर है जन्नत, जन्नत के अंदर दाखिल हो जा, फरिश्ते लिबास लेके खड़े होते हैं इंतजार के अंदर किस जन्नत के अंदर लेके जाना। असाबे मोहम्मद अल्लाह तबारक व तआला ने मर्तबा मुकाम अता फरमाया कि वो पाक साफ जन्नती हो, अल्लाह चाहता है कि उन्होंने बेगैर करके ला रैब
साफ करके दुनिया के अंदर जन्नत के अंदर पहुंचा दिया जाए। मुसलमानों ने इस जंग वतन के अंदर 14 आदमी शहीद हुए ने, 6 मुसलमान महाजर ने और 8 अंसार ने जो जंग वतन के अंदर शहीद हुए ने। काफरा ने मुसलमाना के हाथों 70 बंदे कदम हो ने जहन्नम के अंदर गए ने और 70 बंदे मोना दे कैदी हुए ने। काफरा ने इस जंग का बदला लैन वास्ते जंगे मुहत का इंतजाम किया। असहाबे मुहम्मद ने यह नहीं कहा कि अजे साडे जख्म ताजे ने, साडे इन्ने शहीद हो गए ने, दूसरी जंग फिर साडे ते मुसलत कर दी गई है। कितना वक्फा है पता जे इस 17 रमजान नूं देणे होई है ते अगे ईद दे बाद शवाल च यो शुरू हो जाए। तो बड़ा ये समझो कह दिया साहबे मोहम्मद सकून ना वापस आ गए बैठे भी नहीं, फिर जंग की तैयारी हो गई। और अमीर हमजा ने जंगे बदर के अंदर जिस काफर को जहन्नम वासल किया है, कतल किया है, उसके वरासा ने ऐलान किया है इनाम का, बहुत भारी इनाम देन का ऐलान किया वाही ने। अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ओह दे मैदान ते कतल किया। हिंदा ने हजरत अमीर हमजा का कलेजा निकाल के चवाया भी और हार बना के अपने गले के अंदर लटकाया सी। वाही नु बाद दे अंदर ख्याल आया मैं बड़ा जुलम किया है, क्या मेरी कोई माफी का सबब हो सकता है? डरिया फिरता है। फतह मक्का वाले वक्त लोगों ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाम लेने वाले नहीं, और माफ कर देते जा जा के माफी मांग रहा है, माफ कर देंगे। मक्के वाले डरते रहते हुए पता नहीं साडे नाल की होएगा। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा इरशाद फरमाया, मक्के वाले तुसी सोचते होवोगे कि साडे को इंतकामी कार्रवाई दे तहत बदला लेगा, ला तशरीबा अलैकुम अलयौम, अज दे दिन तुहाडे ते कोई किसे किस्म दा बदला लैण दा साडा प्रोग्राम नहीं। जिवें यूसुफ ने बाजा नूं माफ कर दिता, मैं मुहम्मद तुहानूं मक्के वाले नूं माफ कर दिता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आया डरता डरता थरथराता होया कि मैनूं माफ कर दिता जाए। मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े जज्बात के अंदर है, लेकिन क्योंकि माफी का मुतालबा हो गया है, अल्लाह फरमाता है माफ कर दो। चलो अमीर हमजा का मुसला किया गया, कैल नग कर दिता गया, शक्ल बिगा दी गई। मेरे नबी ने देखा बर्दाश्त नहीं, लेकिन सबर किया है। वाही नु कहा कि वाही मैं तेन अल्लाह का हुक्म समझ आया, माफ तो कर दिता है, पर तू इतना मेरे सामने नहीं आना। जब तू मेरे सामने आना मेरे अपना चाचा याद आता है, फिर मेरे को बर्दाश्त नहीं होता। ऐसा ना हो कि किसी मैं अल्लाह के माफ करने वाले हुक्म की हुक्म अदूली ना कर दिया, तू मेरे सामने नहीं आता।
मेरे भाइयो ये जगह बदर का वक्त साध्या सिकर सिंह के इस्लामी तारीख के अंदर सब तो पहली बाकायदा जंग जी है वो ये हुई जगह बदर और सतारा रमजान मुबारक रोजे की हालत नाल हुई है। असाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तारीख रकम की है यदि इंसान पूरी कायनात के अंदर नहीं मिलती। दूसरा मसला भाइयो मसला है ज़कात। ज़कात इस्लाम के अहम और बुनियादी पांच रुकना के अंदर एक अहम रुकन है। बड़े तवज्जो नाल बड़े ध्यान नाल जाग के सुनना है। मुख्तसर खुतबा है। जिन्ना पंजा बुनियादा ते इस्लाम खड़ा है उन्हां दे विचों एक ज़कात है। उन्हां दे विचों ही नमाज है। उन्हां दे विचों ही रोज़ा है। उन्हां दे विचों ही हज है। और उन्हां दे अंदरों ही कलमा है। कलमा नमाज रोजा हज और ज़कात ही ने ना। और जेड़ा बंदा कलमा नहीं पढ़ता ओनू हर बंदा काफिर कहता है। सुनिया दे ध्यान नाल मैं पहला खुदा का वास्ता दे के कहना तुहानू गल ध्यान नाल सुनने की कोशिश करना। इस्लाम के पंज अरकान ने कलमा भी एक उन्हें पंजा भी रुकन है ना। ते पंजा रुकना की एक जैसी हैसियत है। कलमा कोई ना पढ़े और सारी दुनिया काफिर कहती है ये काफिर है इन्हें कलमा नहीं पढ़िया। और रुकन पंजे एक जैसे ने कलमा नहीं पढ़े सारे काफिर कहेंगे। नमाज कोई भी ना पढ़े कदी किसी ने क्या है काफिर है। रोजा ना रखे कदी किसी ने क्या है काफिर है। हज ना करे कदी किसी ने क्या है काफिर है। ज़कात ना दे कदी किसी ने नहीं क्या काफिर है। कलमा ना पढ़ना काफिर क्यों मानते हुए जे कलमा पढ़ने वाला काफिर है। एक रुकन ना मनन वाला काफिर है तो फिर नमाज पढ़ने वाला मुसलमान कहवे। वो इस वास्ते कि कलमे का तकाबा है नमाज पढ़ना। अगर वो नमाज नहीं पढ़ता तो फिर वो भी मुसलमान। रोजा नहीं रखता तो वो भी मुसलमान। ज़कात ना देने वाला रोजा ना रखने वाला मुसलमान नहीं। अपने मुंह डोबर नहीं पड़ा। फिर मैं बुरा पेश करना मसला समझाने की कोशिश करना। पांच बुनियादी अरकान ने रुकन ने रुकन होंगे ही हो कि बगैर चीज मुकम्मल नहीं होती। रोजू नमाज वास्ते जरूरी है ना। रोजू के बगैर नमाज हो जाएगी। दो सजदे में एक रकात में दो एक कर देगी एक सजदा ना करिए रकात हो जाएगी। और रब ने एक रकात दो सजदे रखे तू एक करना है रकात। जुमे दिया रकातां दो ने एक पढ़ता गुनाह हो जाएगा। जोर दिया चार रकातां ने एक पढ़ना वो तीन छोड़ता है हो जाएगी। कपड़े ला के खड़ा होता है नंगा खड़ा हो जाता है। उन्होंने क्या लगता है तू कपड़े क्यों उतारे ने भाई। वो कहता पाने चाहिए मैं कदों कपड़े का इनकार करना वा।
लेकिन पाता नहीं खड़ा लगे है और भाई वह मार मर लो मेरी हम मरता हो क्या मन करे मर लो मेरा मान तुम जितिया ना करो सिर च मारोगे अगर तेरा ईमान होता अगर तू इस चीज न मनता होता तो फिर कपड़े पहनता ज्यादा तेरा ये ताला कबूल नहीं किया जाएगा जिरा ओनू जुतियां मारता है ओनू बेहया कहता है एक रुकन करवा ना पढ़ने वाले नु काफिर कहता है ओ आपका रोजा रखे ना नमाज पढ़े ते आप मुसलमान कहलाई जाए एदा ईमान किवे मनाया जाएगा ए मुसलमान किवे रह जाएगा ते ते नमाज भी ना पढ़े रोजा भी ना रखे ते आके मैं मुसलमान हूं ते रुकन रुकन की हैसियत रखदा फिर रुकन ही गल आती ते बगैर ए मुसलमान भी लगा फिरदा सकात ते बगैर बता मुसलमान नहीं जिवें नमाज दे बगैर बता मुसलमान नहीं। मेरे भाइयों मैं समझाने वास्ते अर्ज करना चाहना अल्लाह ने कुरान करीम दे अंदर हुक्म फरमाया अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐ मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मिन अमवाल है मैं सादा का तन इन्हों के माल वो सदका बगर लाए जकात लाए तो पर हेरो पाक कर वी हिम बिहार वसले अले है पाक कर साफ कर जकात लैके जे जकात नहीं देते दे पाक साफ इन्हों का बाल पाक साफ तो जब हराम खाना फिर आबादन कबूल नहीं होनी शर्त लाइए सूरह तौबा 103 नंबर आयत इन्हां दे माल विच सदका लाए ते बाकी माल इन्हां दा बाद कर एक पाक माल खाण के ते पाक होणगे फिर पाक इबादत कबूल होएगी वरना इबादत कबूल नहीं होएगी फिर पाक होणगे इबादत करणगे ते फिर अल्लाह फरमाते हैं वसल्ले अलैहि पर उस तो बाद एदा दी नमाज पढ़नी है एदा ते दरूद सलाम पढ़ना है जे ज़कात नहीं देते नमाज नहीं पढ़ते ते ना एदा दी नमाज है ना एदा ते दरूद है ना एदा ते सलाम है मुसलमान ही नहीं। बड़े इख्तिसार नाल मैं अज अहम बुनियादी बातें करना चाहता कुरान विचो अल्लाह ताला ने फरमाया जो लोग इस दुनिया के माल नाल मुहब्बत प्यार करते नहीं कि मुहब्बत प्यार करना या कमाना नजायज है माल नाल प्यार करो कमाओ रज के कमाओ प्यार भी करो लेकिन हद्दां दे अंदर रह के कमाओ सदका खैरात करो जकात दो गुरबा मसाकीन नु दो जे तुसीं जकात ना दो अल्लाह दे कानून दे मुताबिक ना जमा करो ते ना खर्च करो ते फिर सुन लो अल्लाह फरमांदे ने वल्लज़ीन यकनज़ून अज़्ज़हब वल्फ़िज़ा जिहड़े लोग सोना चांदी जमा करते ने वाला जो फिकूना भी सभी इल्ला अल्लाह दे राह विच खर्च नहीं करते सिर्फ जमा ही करते ने अपना वक्त ही पूरा करते ने अल्लाह दे राह विचों खर्च नहीं करते फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम ऐ मोहम्मद मेरा पैगाम उन्हां नूं पहुंचा दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हां नूं मेरा पैगाम पहुंचा दे कि उन्हां नूं अज़ाब दर्दनाक होएगा एक अज़ाबे अज़ीम होता है एक अज़ाबे अलीम होता है अज़ाबे अलीम अज़ाबे अज़ीम नाल में सबक होता है यदि मिसाल इस तरह के बंदा किसी को कत्ल कर देता है बहुत
बड़ी सख्त सजा है, लेकिन एक बंदा कतल नहीं करता, सजाई देता रहता, छुपे मारता रहता है, छुपे मारता रहता है, अजीब तक पहुंचाता रहता है। ए बाबे अजीब है, कतल कर देना बाबे अजीब है। अल्लाह फरमाते हैं इन्हें बाबे अजीब होएगा ना, इन मर गए ना इन दी जान टूटेगी, जेल सोना चांदी जमा करते ने, लेकिन अल्लाह दे राह विच खर्च नहीं करते। नार जहन्नमा, एक वक्त आएगा इस सोने चांदी जिन्हों इन्होंने अज लाकड़ा के अंदर रखा, पेटियां के अंदर रखा, संभाल संभाल के रखा है, फरमाया इन्हों गर्म कर दिता जाएगा जहन्नम की अग के अंदर। यौमा जुहमा नहीं आफी नार जहन्नमा, फत कुला प्या जिबाहों गर्म कर करके जहन्नम के अंदर, जिमें पठी के अंदर मिस्त्री सरिया करता है गर्म, सुरख हो जाता है तो फिर उन्होंने सटा लाता है। अल्लाह फरमाता है इतना गर्म कर करके, सुरख कर करके, यदि परेशानी ते इंदिया करवटा ते यदि पिठ दे उत्ते लगाया जाएगा, ताकिया जाएगा ते आखिया जाएगा हाला बार कदम तुम ले अनफुसे को, ये वो खजाना है जिन्होंने तुझे दुनिया ते अपने बाल ते जमा कर दे सो। फजूबा कुंतुम तक नजूर, हुण वेला अदाब चको जो तुसीं जमा कर करके रख दे लो ते सकात नहीं सो देंदे। सोना जमा करना गुनाह कोई नहीं, रखना गुनाह कोई नहीं, पहनना गुनाह कोई नहीं, गुनाह उदो होवेगा जदों सकात नहीं देंगे। नबी करीम दे कोल इक औरत आई, उहदी बच्ची उहदे नाल है, कंधा पहने हुए ने, पुछिया क्या जकात दे दे हो? नबी करीम ने फरमाया जिहड़ा जकात नहीं देता क्या वो पसंद करता है जहन्नम दे कंधा उत्ते रह जाए? इस तो मालूम होया कि जिहड़ा जेवर पहनिया जाता उहदी जकात हुंदी है, नसाब नूं पहुंच जाए सही। फरमाया सुन लो लोगो, अल्लाह ताला फरमाते हैं वला यसबन्नल्लज़ीन यबखलून बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वमा खैर, जिन्हां नूं मैं माल दे देना वा ओह भुगत करदे ने, मजूसी करदे ने, माल खर्च नहीं करदे, ते माल खर्च ना करन नूं अपने हुशियारी चलाकी ना समझण, अपने आप को बड़ा सियाना ना समझन, कंजूसी करके जिहड़े लोग सकात नहीं दिंदे ओह इहना समझन कि असीं अपने वास्ते बड़ा अच्छा करने आ पै। अल्लाह फरमांदे ने उहनां वास्ते ओह बेहतर नहीं, पर होवर शरुर लाहुम, उहनां वास्ते ओह बहुत बड़ा बुरा है। जिहनूं रब कहे बुरा है, कितना बुरा है, कितना नुकसान देना वास्ते होगा। और अल्लाह ताला ने कुरान अंदर जो फरमाया ना उसकी तफसीर मोहम्मद रसूलुल्लाह ने करके दस दी। अल्लाह फरमाते ने सुन लो सरतम वकूना मा बाके रूपे ही यो बल की आमत, जिन्हें अपने इस सिवर दे जकात नहीं दी, बकीली की दी है, कंजूसी की दी है, कयामत में अल्लाह फरमाते ने इसे सोने चांदी नूं तौक बना के ना दे कदे अंदर पाया जाएगा। तौक समझते हो, कयामत वाले दिन अल्लाह फरमाते ने इन्हां नूं तौक पहनाया जाएगा। तौक की है, नबी करीम फरमाया है कयामत वाले दिन एगो माल गंजे सप की शकल के अंदर आएगा, इसके गले के अंदर लपेटिया जाएगा, गले के अंदर लपेटिया हुआ है, सामने अर करके एक गंजा सप जरा मूह के खड़ा अगे नसेगा, डंग मारेगा, आखिर डंग रुका
दिया जाएगा, सब लोग देखते के डर मारेगा। यार सुनो देखो दुनिया के सारा भूखा के लग जाता है, हशर की होता है, जरा नसता रहेगा 50,000 साल तक तेरे सब डर मारता रहेगा और हमेशा हमेशा वहां तेरे जहां तक का द्वार सहना पड़ेगा। फरमाया लोगों सुन लो कयामत तक थोड़ा यह हशर होता रहेगा। पहला
ਅਸਾ ਰਹਿਮਤ ਤੇ ਦੁਦਾ ਮਰਫੜਾ ਤੇ ਤੀਸਰਾ ਜਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਰਹਿਮਤਾ ਨੂੰ ਬੜਾ ਮਾਫ ਕਰਾ ਲਿਆ ਜਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾਰਾਂ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਹਦੀਸ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਝੂਠ ਹੈ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੇ ਮੱਥੇ ਲਾਇਆ ਸਿਰਫ ਦਾਤੇ ਨੇ ਰਹਿਮਤ ਤੇ ਸਿਰਫ ਦਾਤੇ ਨੇ ਮਰਫੜਾ ਤੇ ਸਿਰਫ ਦਾਤੇ ਨੇ ਜਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਗਿਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ मुशरक और काफर के दरमियान फर्क करना ही सिर्फ नमाज
کو مومن کافر دے درمیان فرق کرن والی کیڑی چیز ہے؟ ਇਹ ਚੰਗਾ ਮੁਮਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੰਨਾ ਰੋਜ਼ਾ ਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਪੱਕਾ ਮੁਮਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਹਿੱਬ ਵੀ ਆਖਿਰ ਵੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹਦੀਸ ਵੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸੁਨਤ ਵੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਜਮਾਤ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਜਤਮਾਈ ਮਸਲਾ ਹੈ। ਇਹ ਹਦੀਸ ਕਰਾਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਨੇ, ਜੇ ਕੋਈ ਖਾਮਦ ਪੜਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬੀਵੀ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਮਾਂ ਪੜਦੀ ਹੈ ਤੇ ਧੀ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਭਰਾ ਪੜਦਾ ਤੇ ਭੈਣ ਬੇਨਮਾਜ਼ ਹੈ। खामद अपनी बीवी ना जुटी कपड़े धो तो बल निकल तो लगता है, बच्चे संभाल तो लगता है, रोटी पकवान को लगता है, कदे कोई खामद अपनी बीवी ना नमाज ना पढ़े तो नहीं लगे तो कुछ नहीं होगी। वही सब कुछ हो रही है, बीवी बच्चिया के बारे रोटी की कुछ हो रही है, नमाज की तेरे कुछ नहीं हो रही। यह भी तेरा फर्ज है कि पता नहीं ना फरमानी कर रही है, जमात के मशहूर खतीब खतीब एशिया
हजरत मौलाना कारी अब्दुल हफीज साहब भी रात अल्लाह प्यारे हो गए, फौत हो गए। पहला आप उन्होंने बीबी फौत हुई है पहले इसे दिन में रात को भी अल्लाह प्यारे हो गए, पूरा कारी चला गया। दुआ करने अल्लाह तबारक व तआला उन्होंने जिंदगी दिया नेकियां कबूल फरमाए और उन्होंने सैयाद अल्लाह तआला दर गुजर फरमाए, दुआ की को अल्लाह तआला सब्र जमील अता फरमाए। जितने भी मोमन मुसलमान मवाहिद रहे अल्लाह सब की परेशानियां दूर फरमाए, और कोरोना जैसी मुसीबत को अल्लाह तबारक व तआला नजात अता फरमा दे। जो भी है मेरे भाइयों मुल्क वास्ते बहुत बड़ा नुकसानदेह है मसला, एक जंगा का हल नहीं होते, मुल्की मसायल जंगा का हल अच्छा इंडिया का मुजाकरात से ही मसला हल होता है, अफगानिस्तान का मुजाकरात का हल होता है, जब तारीख के पैर से बोल जाना ना होता है मुजाकरात का लेकर वही हल होता है। गाइया इनकार कर दिता, अपने वजन पूरा नहीं होता,
ਉਹਦੇ ਮੰਦਰ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਹਦਾ ਕਬਰ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਉਠਾ ਉੱਪਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੁੜਦੇ ਉਹਨੇ ਵੀ ਉਹੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ। ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਉਵੇਂ ਹੀ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਉਹ ਗੰਗਾ ਵੀ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਠਾ ਵੀ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਬੀ ਨੇ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਰੱਬ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਬੱਕਰੀ ਦੇ ਦੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਸੱਚ ਕਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਮਾਲਕ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਬੱਕਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਤੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੰਨੀਆਂ ਦਿਲ ਕਰਦੇ ਲੈ ਜਾਣਾ ਵਾਸਤੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰੇ ਦੋ ਭਰਾ ਨਾਕਾਮ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਬੱਕਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ, ਤੂੰ ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੇਰਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਸੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ। ਮਾਲ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਵਾਰਸ ਆਇਆ, ਤੇ ਵਾਰਸ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਮਾਲ ਵਿਰਾਸਤ ਤੱਕ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਜਿਹਨੇ ਸਾਰਾ ਲੀਲਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਸਾਰੇ ਮਾਲ ਦਾ ਵਾਰਸ ਹੈ, ਤੂੰ ਪੜ ਕੇ ਮਰ ਜਾਵੇ, ਆਪੇ ਨੂੰ ਚਾਹ ਜੋ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਪਿਆ, ਤੇ ਪੜ ਕੇ ਸਾਰੇ ਦਾ ਮਾਲ ਵਾਰਸ ਕਿਹਨੇ ਬਣਨਾ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵਲੀਲਾ ਹੈ ਮੀਰਾ ਸੁਸਾ ਮਾਵਾ ਤੇ ਵਰਾ, ਔਰ ਵਾਰਸ ਮੈਂ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਦਾ। ਇੱਥੇ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਕੋਈ ਵਾਰਸ ਹੈ? ਜ਼ਕਾਤ ਦੇ ਮੁਸਤਹਿਕੀਨ ਨੂੰ ਜ਼ਕਾਤ ਦਿਓ। ਜ਼ਕਾਤ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਕੱਠੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਜੋ ਜ਼ਕਾਤ ਖਾਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਠ ਮਸਰਫ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਏ ਨਾ ਜ਼ਕਾਤ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਵੀ ਨੇ। ਸੁਣ ਲਓ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਵਿੱਚ ਰਵੇ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੂਰਾ ਤੌਬਾ ਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ 60 ਦੇਖੋ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਇਨਮਾ ਸਦਕਾਤ ਲਿਲ ਫੁਕਰਾਏ ਵਲ ਮਸਾਕੀ, ਜ਼ਕਾਤ ਫਕੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮਸਕੀਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਹੁਣ ਕਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਠੱਗਾ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਹੱਥਾ ਕੱਟਾ, ਇਹਨੂੰ ਕਰ ਦੇ, ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਸਕੀਨ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਸ਼ਤੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸਨ ਨਾ ਖਜ਼ਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਤੇ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਕਸ਼ਤੀ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਗਏ ਸਨ, ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮਸਕੀਨਾਂ ਦੀ ਕਸ਼ਤੀ ਸੀ, ਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਸੀ ਨਾ, ਔਰ ਕਸ਼ਤੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸਨ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਚਨ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਮਸਕੀਨ ਸਨ। ਕਸ਼ਤੀ ਹੁਣ ਉਹ ਰਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਚਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ। ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਮਸਕੀਨ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਸ਼ਤੀ ਤੋੜ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਸਾਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਕੀ ਕਰਨਗੇ? ਮਤਲਬ ਸਾਬਤ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਮਸਕੀਨ ਬੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਮਜ਼ਬੂਰੀ ਕਰਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ, ਉਹਦਾ ਵਕਤ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤਿਆਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੰਨਤ ਮਿਲੇਗੀ। ਉਹ ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਹੀਂ ਪਾਪ
मंगते तुम क्यों नहीं करते अल्लाह की इबादत मुसलमानों रब ने जब तक वादा किया है कुरान का वादा कुरान पढ़ते हैं और अनुवाद करा रहे थे लेकिन मुसलमान अरे और मुसलमान हो गए कहना अल्लाह माफ करे सारे मुसलमान आते हैं दो दिन बाद चार दिन बाद और मेरे वीडियो अल्लाह तला जो आए हुए तुम पक्या करता है मैं थोड़ी नमाज रोजे हज जकात की मुस्तकिल इबादत की उम्मीद रखना दो दिन चार दिन पढ़ लें रोजे का महीना पढ़ लें रब ने कि नमाजा फर्ज कितिया ने रब पंच आके एक पढ़े रब के मुकाबले रब की गंध की अहमियत ही कोई ना हुई रब उन्नती अतरे रोजे रखे ने दो चार पांच सत्त रख लेता है अल्लाह फरमाता है यहो जे बंदे की सजा की है कुरान अंदर अल्लाह फरमाते ने उस बंदे की सजा की है जरा मेरे उन कानूनों को बदल के आप कानून बना लेते हैं मैं पांच दिन वाला दिन जा मैं तो पढ़ लेता मैं बच्ची तरी रोजे रखे ने दो चार पांच दस रख लेता तो फरमाया जे लोग मुअल्ला फतर कानून ने इस्लाम पर मैंने उन्होंने इनकार दी जा सकती हो सकता मुसलमान हो जाए इस्लाम पर मुतासर हो गए मुसलमान हो गए मुसलमान कैदी और फिर खुद फतवा ला दे मुसलमान कैदी हो गए बेनमाज है बेरोजे नशेई है कातल है उन्होंने लगा के कि छाओगे खुदा के बाही
अपने असल मार्ग के अनुसार करो, लेकिन अगर वो नहीं दे सकते तो कम अज कम जी सरकार फर्ज रख ने थोड़े से की वो भेजो ताकि इदारे चल सकन। इतने तुम पता कि यह मदरसा चलता पाया इश्तहार शब्द ने बाकायदा, कोई बंदा साबित नहीं कर सकता कि हम दाखिला रखा है, फीस रखी है, बहाना रखा है, जुर्माना रखा है, ना दाखिला है, ना फीस है, ना बहाना है, ना जुर्माना है। बच्चों तालीम फ्री दी जाती है, कुरान दी हदीस दी ग्रामर दी पूरी उन्होंने स्टडी कराई जाती है इस्लाम दी। पर मेरे भाइयों असि यहाँ बच्चों वास्ते देख लो स्कूल कि फीसा पा रहे हैं, किराए भी पा रहे हैं, अच्छे तो अच्छे स्कूलों का इंतजाम कर रहे हैं। इतने सही तुम नहीं पढ़ा सकते, बच्चिया दाखिल कराओ जे अल्लाह तौफीक दी है, माने सकात भी इतने लग दी है, इतने लाओ नहीं ला सकते तो बच्चिया पढ़ाओ। निजाम चलता पे इन शाला चलता रहेगा। अल्लाह तबारक तआला मेनू और तुहानू सबनो मसलाए सकात समझ के अमल दी तौफीक अनायत फरमाए। फितराना भी सरकार दे लवे जरूरी सुन लो, फितराना भी सरकार दे कोई दो किलो तो 100 ग्राम वजन है एक बंदे की तरफों, दो किलो 100 ग्राम एक बंदे की तरफों देना है। बच्चा भावे रात प्यो नहीं पैदा होया वह भी देना है। कई लोग कहते जो मुसाफर आ जाए वह भी दो, मुसाफर का जरा ना फतराना यह कोई चट्टी नहीं, ना रोटी दो जकात भी दो, यह कोई मसला नहीं। जो घर का फर्ज है ना वह तुम दो, भावे रात प्यो नहीं पैदा होया चावला का दोगे 2 किलो 100 ग्राम कीमत बढ़ जाएगी, आटा दोगे तो कीमत बढ़ जाएगी, गंदम दोगे तो बढ़ जाएगी, खजूर दोगे तो बढ़ जाएगी, पनीर दोगे तो बढ़ जाएगी। इस बात मैं पैसे नहीं दस सकता, जी शायद 2 किलो 100 ग्राम बन जाएगी ओनी जिनी कीमत बनती है उस हिसाब का तुम वो दो। तो 4 दिन पहला भी दी जा सकती है ताकि मारे गरीब मुस्किल जो ईदी शामिल शरीक हो सकन। इलाहा रमीन मैं सबू गरीबा हमदर्दी करने की तौफीक ना फरमाए। सकात माल है इनू मैल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैल, कोई लालच ना करे करो, कई ऐसे भी है रहे हथा की मैल खुज पाल के ना तो कोई रख लगे जकात कट के ना तो रख अपने गले की सारे सारा साल फिर उही देते रहते, अगले साल फिर दुकान कर रहे तो उही देते रहे। ये बेलूसी ना करो, अल्लाह तबारक तआला ने जो तुम दी है गरीबा का माल उसे बड़े दे दो, अगला साल रब होर देगा तो होर दे आगे। ये बेलूसी ना करो, बुगल ना करो, अल्लाह देने वाले को देता है। नबी करीम ने फरमाया रोजाना दो फरिश्ते आते हैं, तुम तो मौलिया को भजते हो ना, पुराने को जाके दुआ कराओ, मौलिया की काम नहीं करता क्या, दुआ करो मौलवी बड़ा देंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया दो फरिश्ते रहनुमा करता है, एक फरिश्ता आता है या अल्लाह इस देने वाले को होर अता फरमा, देने वाले को होर अता फरमा, तो जो बेबसी करता है ना वह फरिश्ता अल्लाह।